अस्सलाम जी, जुमा मुबारक टू ऑल फैमिली एंड फ्रेंड्स। क्या हाल है? ठीक हो? चक्कर चलना बहुत ज़्यादा है यूके विच, तो किस कई बंदे सारे कल उतरी गए चक्कर नाल। तो हुण मैं हूँ सिर्फ लेटे आ कि मैं उतरी जां तो किस बहुत चक्कर है यूके विच। अपना ख्याल रखें क्योंकि अल्लाह ही है कोई सिस्टम सेट कर रहा है, क्योंकि राती बहुत तूफान आया इतने यूके भी तक सकने लोगों ने डस्टबिन भी नस गए, बंदे भी कोई कुछ लभना कोई कुछ वत को उपर एक तंगे आ बूटे नाल उसी भी लाना पे ओ पाइप बुना जल्दी। तो ख्याल रखे, जुम्मा मुबारक सारे।